मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है। अगर आपके भी मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो बड़े ही आसानी से ठीक कर सकते हो। इसके लिए सबसे पहले आपके अपने मोबाइल में सेटिंग ऐप को ओपन करना है। ठीक है, सेटिंग ऐप को ओपन करना, इसके बाद इस तरह का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना है, नीचे आना है। इसमें आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, देख सकते हो यहाँ पे। ठीक है, साउंड एंड वाइब्रेशन का, आपको साउंड एंड वाइब्रेशन को ओपन करना है। इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो, यहीं पे हमारे पास गलती हुआ है, इसके लिए आवाज़ नहीं आ रहा है। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो साउंड मोड। साउंड मोड आपको यहाँ पे रिंगिंग पर क्लिक करना है। ठीक है, रिंगिंग पर क्लिक करने के बाद ये वाले जो ऑप्शन है, ये चारों की चारों आपको फुल रखना है इस तरीके से। ठीक है, चारों को चारों फुल रखना है। फुल रखने के बाद नीचे आएंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हो यह पा डो नॉट डिस्टर्ब। ठीक है, अगर आपका ये चालू है तो इसको बंद करना है। ठीक है, ये बात याद रखना। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना और रिंगटोन वॉल्यूम पर क्लिक कर देना। इसके बाद आप देख लीजिए आपका मोबाइल में आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे आपको सिंपल एक काम भी करना है, मोबाइल बंद करके चालू करना है। ठीक है, बंद करके चालू करना है, आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो।